स्टैंडर्ड स्टूडेंट्स, टुडे आई एम गोइंग टू कंटिन्यू विद द एक्सरसाइज चैप्टर 2.2 द सेवन विद द टिप ऑफ हर नोज प्रेस टू द विंडो ऑफ द स्पेस शटल साइली सेट गेजिंग एट द व्यू आउटसाइड फॉर सो लॉन्ग स्टिल सी डिडंट सीम टू बी कंटेंटेड. मतलब नोज को प्रेस करते हुए विंडो से वो बाहर देख रही थी स्पेस शटल के. She had read the description of this view several times before and had seen these scenes on the window video too. उसने descriptions को दो तीन बार पढ़ा और उसने video के scenes जो है बाहर देखे. But this was different, लेकिन ये अलग था. Reading the description was one thing, watching the pictures and videos captured by camera was another. But getting an opportunity to view that amazing panorama with your own eyes, being presently physically right in the midst of it, was indeed an out of the world experience. मतलब किसी भी चीज़ को पढ़ के समझना, उसके पिक्चर्स को देखना और उस वीडियो से कैमरा में या उसको देखना और बाद में खुद प्रेजेंट होकर इसको व्यू करना इज वन ऑफ द अमेजिंग एक्सपीरियंस. नो मैटर हाउ लॉन्ग सी सेट गेजिंग हर एव एंड वंडर डिड नॉट सीम टू बैट. कोई मतलब इसमें कोई मैटर नहीं होता कितना टाइम उसको लग रहा. द अर्थ ग्रेजुअली अपीयर टू गेट स्मॉलर एंड स्मॉलर इन द स्काई. आसमान में धीरे धीरे बादल जो छोटा होते गया. एज्योर ब्लू स्काई वॉज नाउ लुकिंग जेट ब्लैक. जो ब्लू स्काई था ब्लैक दिखने लगा. क्लाउड्स हैड डिसअपीयर द स्टार्स वेयर शाइनिंग ब्राइट. क्लाउड जो है गायब हो गए थे और स्टार्स जो है ब्राइट शाइनिंग कर रहे थे. दिस ट्रिप टू द मून वॉज एग्जॉर्बिटेंटली एक्सपेंसिव बट स्टिल साइलीज मदर हैड सेंड हर ऑन ट्रिप. ये जो ट्रिप था मून पे जाने का बहुत खर्चेदार था लेकिन साइली की माँ ने उसको भेज दिया. राइट. In our childhood, we could not even think of such long distance trip. The longest trip meant going to Europe. If you are getting this opportunity, make the most of it, said mummy. Mummy ने बोला कि हम जब छोटे थे तो हमको कोई भी ट्रिप जाने को मिला नहीं. हमारा सबसे लंबा ट्रिप मतलब यूरोप जाना होता. तो ये अपॉर्चुनिटी मिली तो उसको छोड़ो मत. मम्मी ने ऐसा बोला. ओ मम्मी नेहा'स grandmother was saying that in their childhood, the longest trip for the school children used to only up to Delhi or Kolkata. It seemed so funny, isn't it? Said Sally's laughing. Remembering this incident made her laugh even now. Neha bolti ki mummy, sorry Neha nahi, kya naam hai us ladki ka? Sally. Sally bolti ki Neha ki, kyunki dadi maa bolti ki hamara jo sabse lamba trip tha wo Delhi aur Kolkata ka hi rehta tha. Ye bahut funny nahi hai? Aisa Sally hasne hue bolti rehti hai. Now the shuttle was getting closer and closer to moon. Ab jo apna spacecraft hai wo dheere dheere moon ke paas pahunch gaya. Then started orbiting the moon. Moon ke char bol chakkar lagane laga. In every 32 minute the shuttle completed one revolution around the moon. Har aadhe ghante ke baad moon ke charo bagal ek revolution complete hota hai. Light and darkness followed each other in quick succession. Light aa raha, darkness aa raha. Dome shaped settlement on the moon which resembled the igloos of the Eskimos were now visible. Ab dheere dheere igloos dikhne lage the moons mein. After some time, Sally's shuttle made a slow. Sally का जो spacecraft है slow हो गया. Measured a safe landing on the moon पे safe landing हो गया. The door of the shuttle was open and children were escorted through an airtight tunnel to the settlement of the Neil Armstrong base. Door जो है open हुआ और बच्चे लोगों को airtight tunnel के साथ Neil Armstrong के base पे उतरने को मिला. Receptionist at the entrance to the base gave some instructions at every very outset. जो रिसेप्शनिस्ट थी एंट्रेंस में जो बैठी थी वो सबको इंस्ट्रक्शंस दे रही थी. आई वेलकम यू ऑल द नील आर्मस्ट्रांग बेस. मैं आपको नील आर्मस्ट्रांग बेस पे वेलकम कर रही हूँ. टू मेक योर स्टे इन द मून प्लेजेंट एंड कम्फर्टेबल आई वुड लाइक यू टू टेक सर्टन प्रिकॉशन. अगर आपको मून पे कम्फर्टेबल तरीके से रहना है तो आपको कुछ सावधानी रखनी पड़ेगी. लिसन केयरफुली टू माई इंस्ट्रक्शंस एंड प्लीज़ फॉलो देम ड्यूरिंग द योर स्टे. इस इंस्ट्रक्शंस को ध्यान से सुनो और जब तक आप रह रहे हो उसको फॉलो करो. यू नो दैट द ग्रेविटेशन फोर्स ऑफ द मून इज 1/6 दैट ऑफ द अर्थ. आपको इतना पता होगा कि जो ग्रेविटेशनल फोर्स है मून का 1/6 पार्ट है अर्थ का. इन द ह्यूमन सेटलमेंट ऑन द मून अ ग्रेविटेशन फोर्स इक्विवेलेंट टू दैट ऑफ द अर्थ हैज़ बीन आर्टिफिशियली मेंटेन्ड. ह्यूमन सेटलमेंट जो एरिया है मून पे उसमें ग्रेविटेशनली फोर्स को आर्टिफिशियली मेंटेन किया है. बट आउटसाइड दो सेटलमेंट द ग्रेविटेशन फोर्स ऑफ द मून इज वर्क. लेकिन हमने जो सेटलमेंट बनाया है उसके बाहर अगर जाएंगे तो मून का ग्रेविटेशनल फोर्स जो नेचुरली है वो रहेगा. यू विल हैव टू बी एक्सट्रीमली केयरफुल व्हेन यू रोम अराउंड हियर देयर. अगर आप चारों बगल घूम रहे हो तो आपको ध्यान देना पड़ेगा.
सेकेंड पॉइंट टू रिमेंबर इज रिलेटेड टू शॉपिंग ऑन द मून. सेकेंड पॉइंट जो है मून से शॉपिंग से रिलेटेड है. यू ऑल मस्ट बी इंटरेस्टेड इन कैरिंग सोवेनिर बैक होम फ्रॉम द मून. आप सब लोग इंटरेस्टेड रहेंगे कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ लेके जाने के लिए मून से घर पे अपने अर्थ पे. प्लीज़ बाय द आर्टिकल्स ओनली फ्रॉम द शॉप विच आर इनसाइड द डॉम सेफ्ट सेटलमेंट. आप कोई भी सामान खरीदेंगे तो आप कहाँ से खरीदेंगे, जो इनसाइड द सेटलमेंट है, ह्यूमन सेटलमेंट के अंदर है वही. देयर यू विल बी एश्योर्ड ऑफ जीनियन आर्टिकल्स, आपको जीनियन आर्टिकल्स मिलेंगे. डू नॉट बाय एनीथिंग फ्रॉम द अनऑथराइज शॉप आउटसाइड द सेटलमेंट. सेटलमेंट के बाहर से कोई भी सामान नहीं खरीदेंगे. आई विश यू वेरी हैप्पी एंड प्लेजेंट स्टे ऑन द मून. मैं आशा करती हूँ आपका जो स्टेबल है, आपकी जो जर्नी है मून पे, बहुत अच्छी होगी. दिस ऑल द पैराग्राफ्स रिलेटेड टू साइली एंड देयर जर्नी टू द मून, राइट. मैं आपको कुछ वर्ड मीनिंग बता रहा हूँ वो याद करना है, और वर्ड मीनिंग के साथ कुछ क्वेश्चन आंसर भी लिखने हैं. आउट ऑफ द वर्ल्ड, इसका मतलब हियर द एक्सप्रेशन हैज ड्यूअल मीनिंग. इट मीन्स नॉट फाउंड ऑन द अर्थ एंड ऑल्सो एक्स्ट्राऑर्डिनरी. तो यहाँ पे एक्स्ट्राऑर्डिनरी लेने का. आउट ऑफ द वर्ल्ड मतलब एक्स्ट्राऑर्डिनरी. परोनोमा, वेरी वाइड व्यू, बड़ा सा व्यू. इज दिस क्लियर स्टूडेंट? यू हैव टू राइट द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. वॉट वॉज द आउट ऑफ वर्ल्ड एक्सपीरियंस? वॉट आउट ऑफ वर्ल्ड एक्सपीरियंस क्या होगा? द आंसर विल बी रीडिंग द डिस्क्रिप्शन वॉज वन थिंग, वॉचिंग द पिक्चर्स एंड वीडियोज कैप्चर बाय कैमरा वॉज अनदर, बट गेटिंग एन अपॉर्चुनिटी टू व्यू दैट अमेजिंग परानोमा विथ योर ओन आइज, आउट ऑफ द वर्ल्ड एक्सपीरियंस. इसमें रीडिंग से लेके आइज तक लिखना है, और बाद में आउट ऑफ वर्ल्ड एक्सपीरियंस. ओके, नेक्स्ट विल बी इन हाउ मच टाइम द सटल कंप्लीट वन रिवोल्यूशन ऑफ मून. इन एवरी 32 मिनट्स द सटल कंप्लीटेड वन रिवोल्यूशन राउंड द मून. वॉट वेयर द टू इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन गिवन? द आंसर विल बी फर्स्ट पॉइंट, यू विल हैव टू बी एक्सट्रीमली केयरफुल वेन यू रोम अराउंड देयर. Second point to remember is related to the shopping on the moon. First instructions, you will have to be extremely careful when you roam around around there. Second instructions to remember is related to shopping of the moon. Okay, these two instructions was given. What was the gravitational force of the earth? Gravitational force earth ka kya hai? Sorry, not earth, gravitational force of moon. The answer will be, gravitational force of the moon is 1/6 that of the earth. Gravitational force of the moon is 1/6 of the earth. Okay. Then students, you have to write the word meaning of these two words, and you have to write the answer of these four questions as a homework. If any doubt is there, please ask. Thank you. Have a great day.